फेवरेट बंदा है। Okay. मैं उसकी फोटो दिखाऊंगा, आप उसको ना मुझे 10 में से जेन्युइन होकर रेटिंग करना है। Okay. चलो भाई देखो क्या कर रहा है। ये देखो, कौन है? ये तो कैरी मिनाटी है। ये है कैरी मिनाटी, ये मेरा फेवरेट बंदा है वैसे। फेवरेट इसमें आपको फेवरेट क्या दिखाई दिया? कैरी मिनाटी गरम पराठा। तो मुंह से लग रहा है कि कंट्रोल। 10 में से फिर कितने नंबर दोगे इसको? नंबर भी चाहिए क्या? गजब बेइज्जती। भाई कितना माइनस का चश्मा पहनता हूँ। साले नंबर की बेइज्जती नहीं करना चाहती मैं। के बोला। अच्छा, अगर आपको मौका मिले इनके साथ डेट पे जाना चाहोगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं मरना पसंद करूंगी। भाई क्या एक बात बताऊं, हाँ, बताओ। ये तुम दोनों की ना 7 पुश्ते खरीद लेगा।